अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हम सीखेंगे पेडिस्टल फ़ैन को किस तरह से खोला जाता है, किस तरह से इसको दोबारा फिट किया जाएगा, इसका बटन लगाने का क्या तरीक़ेकार है, इसका कैपेसिटर किस तरह से चेंज किया जाता है, इसके बेयरिंग किस तरह से चेंज किए जाते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको मुकम्मल इसका तरीक़ेकार सिखाया जाएगा। तो दोस्तों चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें, वीडियो को मुकम्मल वॉच करें।